अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मुश्ताक खटक। आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल मुश्ताक बट्स एकेडमी। दोस्तों मैं अभी ऑफिस से आया, आते ही मैंने टाई उतारी, शूज़ उतारी और मैं छत पे आ गया क्योंकि मुझे एक काम को सर अंजाम देना था। गर्मी की शिद्दत बहुत ज़्यादा थी आज के दिन में, तो फिर ऐसा कैसे हो सकता है कि मैं कुछ नया करने जा रहा हूँ, कुछ नया सीखने को मिल रहा है तो मैं आप लोगों को ना सिखाऊँ। तो अभी आप लोग सिर्फ गौर करें कि इर्द गिर्द कोई आवाज़ आपको फील नहीं हो रही, आप सुने, ठीक है। और अब आप देखें आपको आवाज़ कितनी और कौन सी सुनाई देगी। अब जो है मैं खामोश हो जाऊंगा और आपने गौर करना है आवाज़ की पिच कितनी है इसकी। देख रहे हैं कितना सुकून हुआ बंद करने के बाद। अच्छा, अब अगर मैं इस माइक को यहाँ लगा दूँ मुसलसल और ये बर्र करता रहे तो आपके जो है ना कान फट जाएंगे, नसें दर्द करेंगी। इसकी भी आवाज़ को गायब करके दिखाऊंगा। पहले मैं दिखा दूं कि दोनों चल रहे हैं, एक की आवाज़ आ रही है, एक की नहीं आ रही, तो आपको फिर बताऊंगा कि एक की क्यों आ रही है और दूसरे की क्यों नहीं आ रही, और जिसकी आ रही है उसकी कैसे ख़त्म होगी। अब ये देखें मैं वीडियो को कट नहीं कर रहा, ये मैंने ट्राइपॉड उठाया मोबाइल के साथ और अब मैं बढ़ रहा हूँ इस वाले की तरफ जिससे आपको आवाज़ नहीं आ रही, ताकि आपको ये यकीन आ जाए कि इस पे फ़ैन चल रहा है। अभी आप ये देखें, आपको नज़र आ रहा है कि ये चल रहा है, ठीक है, और इसकी आवाज़ नहीं है। अभी मैं माइक आपके सामने लेके भी जा रहा हूँ करीब। ये देखें सिर्फ आपको हवा की आवाज़ आई होगी। अब हम दूसरी जानिब मुड़ते हैं, यानी कि मेरा जो राइट हैंड साइड था ये वाला। अब मैं इसे ऑन करूँगा तो आप इसकी भी ज़रा धमाका खेज़ आवाज़ें सुनिएगा। मेरा मोबाइल एक दफ़ा गिर चुका है और मुझे बड़ी टेंशन है इस चीज़ की कि ऐसा ना हो दोबारा गिर जाए, तो फिर आप लोगों को वीडियो बहुत लेट मिलेंगी। अब ये देखें, अब मैं आपको दिखाता हूँ कि इसकी आवाज़ बंद कैसे होगी और उसके बाद बताऊँगा कि इसके बर्ड्स पे नेगेटिव और पॉजिटिव असरात क्या क्या पड़ने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को ये बता दूं कि इसके नुकसानात क्या क्या होते हैं और उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा कि इसे ठीक कैसे किया जाता है और क्यों ये ठीक करना ज़रूरी है। जबकि आप बोलेंगे यार ये बर्ड्स का चैनल है, इसमें ये चीज़ें इलेक्ट्रॉनिक टाइप की चीज़ें क्यों दिखाई जा रही हैं। तो जैसे देखें ये हमारे घरों में भी इस्तेमाल होता है, लेकिन जब बात आ जाती है ना बर्ड्स की, क्योंकि बर्ड्स की बात में देखें ये होता है कि बर्ड्स से हम ब्रीड ले रहे होते हैं, हमें ब्रीड के रिजल्ट चाहिए होते हैं, लोगों की अर्निंग होती है, इससे साइड बिजनेस होता है। ये लोग पूरे महीने की तवक्कात लेके बैठे होते हैं कि ये क्लच आएगा तो इतनी आमदनी होगी, तो उस पर हम कंप्रोमाइज़ नहीं कर सकते हैं। बर्ड्स में एक दिन भी अगर बगैर इसके गुजार दिया जाए और अगर हीट स्ट्रोक हो तो बहुत प्रॉब्लम में आ जाते हैं, क्योंकि देखें अंडे ख़राब हो जाएंगे, बच्चे मर जाएंगे। तो इसीलिए ये चीज़ें आपको आनी चाहिए, आपको प्रॉब्लम का सामना नहीं होगा, आप सर पकड़ के नहीं बैठेंगे। आप बोलेंगे मुश्ताक भाई ने बड़ी प्यारी जुगाड़ बताई है, क्योंकि जो मैकेनिक इन्हें सही करने आए थे, आफ्टर सेल सर्विस जिसको कहते हैं, वो अपने टूल्स के साथ, इक्विपमेंट के साथ आए भी, तब भी देखें कि आवाज़ें छोड़ गई, यानी कि आवाज़ कम ज़रूर हुई लेकिन आवाज़ ख़त्म नहीं हुई। लेकिन आवाज़ ख़त्म कैसे हुई? आपके भाई को जो अल्लाह ताला ने खुदादाद सलाहियतें दी हैं उसी से हुई। मैंने उनसे बोला यार अगर मेरा एक मशवरा मान लें, अगर गलत ना हो तो ये वाला काम कर लें, मुझे लगता है कि इससे आवाज़ ख़त्म हो जाएगी। तो उन्होंने बोला इससे आवाज़ ख़त्म नहीं होगी, ये बैंड हो जाएगा। मैंने कहा आप करके देखें, इंशाल्लाह ख़त्म हो जाएगी। क्योंकि ये जो डीसी फ़ैन है ना, ये वाले जो बिजली को कन्वर्ट करके चलते हैं, ये डायरेक्ट बिजली से नहीं चलते, इसके लिए कन्वर्ट किया जाता है, या तो सोलर प्लेट के थ्रू चलता है या फिर इसकी पावर सप्लाई आती है जिससे करंट को कन्वर्ट किया जाता है, एसी टू डीसी फिर चलते हैं। तो उन्होंने कहा कि डीसी के जितने फ़ैन हैं, इन फ़ैन में ये प्रॉब्लम आ रही है, ख़ुसूसन जिसमें 4-5 पंखड़ियाँ होती हैं। 3 पंखड़ियों वालों में फिर भी इतनी नहीं आती, लेकिन उन्होंने 3 पंखड़ियाँ लगा दी, उसके बावजूद भी प्रॉब्लम आ गई है। मेरी ये वाली जो वीडियो है, आप ये वाली वीडियो देखें,
ऊपर जो आई कार्ड आ रहा है इसको क्लिक करें। इस वीडियो में आपको दिखेगा कि जब मैं ये लाया था तो उसके फ़ैन जो है वो रेड कलर के थे और 4-5 पंखड़ियों वाले थे, और अभी जो आपको मैं क्लिप दिखाऊंगा या देख लिया होगा आपने, उसमें ये वाले फ़ैन 3 पंखड़ियों वाले हैं और ब्लू कलर के हैं। इससे आपको ये यकीन आ जाएगा कि उनकी आफ्टर सेल सर्विस की टीम जब आई थी तो अपने साथ लाई थी 3 पंखड़ियाँ कि इसकी आवाज़ ख़त्म हो जाएगी, लेकिन आवाज़ ख़त्म नहीं हुई। क्यों? क्योंकि आपको यहाँ पे मैंने दिखा दिया अभी कि इसमें आ रही है और इसमें नहीं आ रही। इस पे वो मेरा वाला तजुर्बा इम्प्लीमेंट हुआ है और सही हो गया। अभी मैं आपको उस पर करके दिखाऊंगा। अब मैंने किया क्या, जो ड्रिल मशीन से मैंने सुराख इस पे करवाए थे और इस पे करवाने के बाद मैंने वो अमल कर लिया था, लेकिन मैंने कहा जाते जाते इस पे सिर्फ ड्रिल कर दें, क्योंकि मेरे जहन में ये था कि मैं आप लोगों को वीडियो में दिखाऊंगा, समझाऊंगा। वो लोग आए थे रात में ना वीडियो बनती और ना उनको अच्छा लगता कि हमारी वीडियो बन रही है, इसलिए मैंने कहा आप सिर्फ यहाँ पर सुराख करें जैसा मैंने आपको बताया, और मैं इस पे वही चीज़ अपनी ऑडियंस को बताऊंगा, क्योंकि आप लोगों में से बेतहाशा लोग गर्मियों में ये एयर कूलर ला रहे होंगे, लाते होंगे, और कुछ ने मेरी वीडियो देख के लाना शुरू कर दिया होगा। ये आवाज़ इतनी शदीद नुकसानदेह बर्ड्स के लिए, बर्ड्स उकताहट का शिकार हो जाता है, स्ट्रेस का शिकार हो जाता है। मैं आप लोगों को बताता हूँ कि ये जो भी तेज़ आवाज़ें होती हैं ये बर्ड्स को मतलब स्ट्रेस में लेके आती हैं, और बर्ड जब स्ट्रेस में आ जाता है तो बर्ड्स हड़ाउड़ी मचा देता है, यानी कि अंडे, बच्चे, मारम, दाढ़ी, फीदर, प्लकिंग, ये वो फलाना दिमाग का मुसलसल शोर। आपके कान में मुसलसल शोर होता है। अरे शोर तो छोड़ दो, हमारे कान में हमारे बच्चे या रिश्तेदार के बच्चे रोते हैं ना, वो अगर रोना थोड़ा सा लंबा हो जाए उनका तो हम कहते हैं यहाँ से उठ वरना कान के नीचे दूंगा। तो यार फिर तो ये मशीन ग्रर ब्लर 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 करके यार इतना शोर मचाया हुआ है कि इसकी जो धमक होती है ना, धमक, वो बेस और फड़फड़ाहट वो सारी मुझे घर में भी फील हो रही है। यार नींद आराम हो गई, आस पड़ोस तकलीफ़ में आ गए। मैंने उनको बोला भाई माफ़ी चाहता हूँ, टीम आ रही है, 1-2 दिन करके जो है उन्होंने दिन निकाल दिया और उसके बाद फाइनली वो आ गई। वो जो टीम थी जो जा रही थी उन्होंने भी जाते जाते बोला कि आप वाकई क्रिएटिव दिमाग के हैं, क्योंकि मेरी फील्ड नहीं थी। उन्होंने बोला आपकी फील्ड तो ये है नहीं, फिर भी ये चक्कर कैसा है। मैंने कहा बस मेरे दिमाग में इस तरह की ट्रिक्स आती रहती हैं। फिर बात ये है कि मेहनत करो तो अल्लाह ताला दिमाग खोल देता है। मैं इस पर सोच विचार करता हूँ, मेहनत करता हूँ, इसीलिए अल्लाह ताला मेरा दिमाग खोल देता है। आप जिस चीज़ के पीछे पड़ जाते हो, जिस चीज़ के पीछे मेहनत करते हो, अल्लाह आपके लिए वो रास्ते आसान करता है। वरना आप और हम एक जैसे ही हैं, सब इंसान एक जैसे ही पैदा होते हैं। फ़र्क इतना है कि कोई क्या डिमांड करता है अल्लाह से, कोई क्या डिमांड करता है, और जो दिल से डिमांड करता है अल्लाह उसके लिए वो रास्ते खोल देता है। शायद यही वजह है कि मैं बर्ड्स की फ़िक्र करता हूँ, बर्ड्स की खैरियत के लिए करता हूँ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ करता हूँ कि ये जानदार हैं, इनकी हिफाजत फरमा दे, कुछ कर दे। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुझे इस तरह से आइडियाज़ लाता रहता है, और मैं अपने इर्द गिर्द अपने फैमिली सर्किल में भी इस चीज़ पे मशहूर हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुझे खुदादा सलाहियतें दी हैं, और ये गॉड गिफ्टेड चीज़ें। तो चलें अभी आपको पहले मैं दिखाता हूँ करीब से ये, और उसके बाद फिर मैं इसकी फ़िक्सिंग भी आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों ये है राइट हैंड साइड वाला, और वो वाला जो है लेफ़्ट हैंड साइड वाला, ठीक है। उसकी आवाज़ नहीं थी। अब उसकी आवाज़ क्यों नहीं थी, तो पहले मैं आपको ये दिखा देता हूँ कि उसकी आवाज़ क्यों नहीं है और ऐसा क्या किया है जिससे आवाज़ गायब हो गई। अब मैं आपको इसको खोल के दिखा देता हूँ। ये देखें, ये पीछे का हिस्सा होता है जहाँ से पानी डाला जाता है। अगर आप यहाँ देखें तो ये वाली जुगाड़ काम आई है, और जो आप कर सकते हैं, सॉरी ये कैमरा एडजस्ट नहीं हो रहा मगर दिखाना भी आपको सब कुछ ही। ये देखें, ये आपको तार दिख रहा होगा एक, ठीक है। ये मैंने उनसे यही कहा था कि ये इस फ्रेम की, ये हिल रहा था इसकी वाइब्रेशन से। मैंने कहा इस फ्रेम को ग्रिप करके अगर आप खींच दोगे, और ये 2 सुराख मैंने करवा दिए थे, एक ये और एक यहाँ से, इस तरफ से तार वहाँ से आया है और इधर से निकल के मुड़ गया है और आपस में बल दे दिए। ये देखें आप, ये दिख रहा है आपको, ये देखें यहाँ बल दिए, यहाँ बल दिए, ये तार आ रहा है। अब इस तार का यहाँ पे नुकसान कोई नहीं है, लेकिन फ़ायदा इतना है पुरसकून माहौल में परिंदे होंगे, ठीक है। और आपको लग रहा होगा ये वाला तार क्यों बांधा है, यहाँ पे आंधियाँ चलती हैं इसलिए ये वाली रस्सी बांधी है, ताकि ये पिंजरे में ना गिर जाए, घुस ना जाए पिंजरे में, जाली ना फाड़ दे। और इसकी अभी लोकेशन चेंज करनी है, इसको वहाँ लेके जाना है, उस पर अलग वीडियो बनाऊँगा, आपको दिखाऊँगा। फ़िलहाल तो देखें ये वाली चीज़ इस तरह से हुई है। ये वो वाला फ़ैन है जिसकी आवाज़ नहीं आ रही थी आपको, उसका रीज़न मैंने दिखा दिया। अब ये वाला जो है, इस पे अभी मैं वर्किंग स्टार्ट कर रहा हूँ, और इसकी आवाज़ जो आपने सुनी थी अभी थोड़ी देर बाद मैं आपको आवाज़ दिखाऊंगा, तो बिल्कुल भी नहीं होगी इसकी आवाज़। ये देखें, मैं इसे छोड़ूंगा तो आवाज़ सुने, अब मैं इसे टाइट करूँगा तो आवाज़ सुने, ये फ़र्क है। सही है, अब समझ आ रही है लॉजिक। ये देखें, ये मैंने ढीला छोड़ दिया और ये मैंने टाइट कर दिया, फ़र्क चेक करेंगे आप।
चलता हुआ प्रूफ के साथ दिखा रहा हूँ, कोई एडिटिंग नहीं है, कोई धोखा नहीं है। ये देखें, ये मैंने खींचा, आवाज़ गायब, आवाज़ आ गई। तो मैं जो है अब हो सकता है कि मैं मोबाइल को दूर कर दूं या ऑफ़ कर दूं, क्योंकि काफ़ी तारें लपेटनी है मज़बूती के साथ। दोस्तों इस वाले फ़ैन में वाइब्रेशन ज़्यादा है, तो एक सुराख तो मैंने उनसे करवा लिया था, ये वाला, ये देखें, ये और इस तरफ। अब इस वाले पिलर पे जो है ना, राइट हैंड साइड वाले पिलर पे मुझे ख़ुद करना पड़ेगा, ताकि एक तार यहाँ से बांधूँ, एक तार वहाँ से बांधूँ। इसकी जो है ना अलाइनमेंट कुछ ज़्यादा ही आउट लग रही है मुझे। तो चले मैं इसको अब मैनुअली ख़ुद ही ठोकता हूँ, स्टील की कील से सुराख करता हूँ इसमें। ये देखें आपके सामने मैंने अभी स्टील की कील से सुराख कर दिए। नीचे थोड़े बड़े हैं, लेकिन मुझे अपना काम निपटाना है अंधेरा होने से पहले। ये तार सीधी कर दी है दोबारा से, क्योंकि इसमें अगर बल होता है ना तो फिर हम खींचे ना, खींचता नहीं है, फिर वो उसमें लचक रह जाती है। अब इसे उस एंगल से बांध देंगे। इसके भी बल निकाल लेता हूँ मैं, और इसे भी जो है उसी तरह बोल्ट में ही फंसा देंगे, क्योंकि ये वाले, इस वाले फ़ैन में बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन है। वो वाले में तो कम थी, वो एक ही तार से सिमट गया, यानी कि जगह पे आ गया, बॉर्डर से वो टाइट नहीं हो पा रहा। लेकिन फ्रेम में जो है डायरेक्ट टाइट कर सकते हैं हम। ये अब चला के देखते हैं कि अब क्या पोजीशन है। होपफुली अब आवाज़ नहीं आएगी। बेहतरीन हो गया दोस्तों, बेहतरीन। अब सिर्फ़ और सिर्फ हवा की आवाज़ें जो हर पंखे में होती है। अगर आप पहले देख रहे थे बॉडी भी हिल रही थी, अब बॉडी नहीं हिल रही। ये देखें, तो इतनी जो है, इतनी तो पंखे की आवाज़ होती है, और इससे ज़्यादा तो नहीं हो सकता, क्योंकि पंखा जब खोलते हैं तो आवाज़ तो करता ही। ये देखें, तो ये चीज़ मैंने आपको दिखा दी। उसमें एक तार से काम हो गया और इसमें 2 तारों से। तो ये बेहतरीन हो गया है। इनका शोर शराबा ख़त्म हो गया है। शोर शराबे से इनके प्रॉब्लम आती है, इनमें शोर शराबे से ये स्ट्रेस में आते हैं, शोर शराबे से ये बच्चे मार देते हैं, अंडों से उड़ जाते हैं, स्ट्रेस में आते हैं, फीडर प्लकिंग करते हैं। और ये देखें, दोनों मैंने जो है खोल दिए थे आपको दिखाने के लिए। अब मैं इन एयर कूलर को भी पैक कर देता हूँ और दाना पानी चेंज कर देता हूँ शाम का। वीडियो जो है आपको तो बहुत छोटी दिखेगी, लेकिन मुझे बनाते बनाते थक गया हूँ, और वीडियो को भी एडिट करना है। और जो बोरिंग क्लिप हैं, फालतू क्लिप हैं, वो मुझे डिलीट करने पड़ेंगे, ताकि आपके पास मुख्तसर सी वीडियो है और काम की वीडियो है। दोस्तों मेरी मेहनत और ये वीडियो अगर आपको पसंद आई तो इसको लाइक कर दें, अपने दोस्तों में, फ्रेंड सर्किल में, फैमिली सर्किल में शेयर कर दें। सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन ज़रूर दबा दें। मिलेंगे नई टॉपिक में, नई वीडियो के साथ। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।